ओ यू को हम लोग बोलते हैं आ, ओ यू को आ। जैसे देखो कजन, कपल, कंट्री, देख पा रहे हो? तो यहाँ पे कजन है, काउजिन नहीं है, ये कौपल नहीं है, कपुल नहीं है, कपल है, कपल। ये कंट्री है, लेकिन ओ यू से क्या है? ओ, ओ क्या है भाई? ह्यूम, देखो क्या? ह्यूमरस। ओ यू क्या कर रहा है? ओ यू देखो कौन क्या कर रहा है? ह्यूमरस, ह्यूमरस। देख रहे हो? कॉशस, कॉशस। देख पा रहे हो? फेमस, फेमस आ नहीं है, आ, फेमस। ऐसे है। तो ये साउंड हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा।